सर्दियों के मौसम में खांसी को 5 मिनट में जड़ से ख़त्म करने का आसान घरेलू होम रेमेडी, नेचुरल रेमेडी रेसिपी आप लोगों के सामने शेयर करने जा रहा हूँ। आपके सीने के ऊपर जितनी भी बलगम जमी हुई है या सांस लेने में दिक्कत महसूस हो रही है या खांसी के दौरान मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें आना और सांस लेना मुश्किल हो जाना और बलगम जो है सीने के ऊपर ज़्यादा मिकदार में जम जाना, एक ही कप से इंशाअल्लाह आपकी जो खांसी है हमेशा हमेशा के लिए फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लो जी नाज़रीन, सर्दियों के मौसम में खांसी को 5 मिनट में जड़ से ख़त्म करने का आसान घरेलू होम रेमेडी, नेचुरल रेमेडी रेसिपी आप लोगों के सामने शेयर करने जा रहा हूँ। इसके इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह आपके सीने के ऊपर जितने भी बलगम जमी हुई है या सांस लेने में दिक्कत महसूस हो रही है या खांसी के दौरान मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें आना और सांस लेना मुश्किल हो जाना, ज़्यादातर रात को ज़्यादा खांसी होना और बलगम जो है सीने के ऊपर ज़्यादा मिकदार में जम जाना, इसको ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त होम रेमेडी आप लोगों के सामने शेयर करने जा रहा हूँ। एक ही कप से इंशाअल्लाह आपकी जो खांसी है हमेशा हमेशा के लिए फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी। नुस्खा क्या है वो नोट कर लें। काली पत्ती का कावा बनाना है, 1 कप बना लें या 2 कप बना लें। अगर 2 अफराद घर में बीमार हैं, उनको खांसी है तो 2 कप बना लें। उसके साथ 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर ले लेना आपने, 1 चम्मच, और 1 उबला हुआ अंडा अपने लेना, देसी अंडा। आपने गर्म अंडा के ऊपर थोड़ी थोड़ी काली मिर्च का पाउडर लगाते जाना है और उसको खाते जाना है। साथ ही आपने जो कावा बनाया काली ब्लैक टी का, वो आपने ऊपर से पीना है। इसी तरह वक्त पे थोड़ा थोड़ा करके आपने अंडा भी को इस्तेमाल करना है, काली मिर्च के पाउडर को भी इस्तेमाल करना है और कावे को भी मुकम्मल कप आपने इसको पी लेना है। इंशाअल्लाह जैसे ही कप कावे का ख़त्म होगा, अंडा ख़त्म होगा, आपके सीने के ऊपर जितनी भी बलगम जमी हुई होगी इंशाअल्लाह वो ख़त्म हो जाएगी, हमेशा हमेशा के लिए रिमूव हो जाएगी। आपकी सर्दी का जो सीज़न है इंशाअल्लाह बहुत ही आसानी से गुजर जाएगा और आपको खांसी से भी महफूज रह जाएगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट्स करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।